हेलो स्टूडेंट, आज मैं जो पोएम पढ़ाने जा रहा हूँ उसका नाम है ओड टू अ नाइटिंगेल, जिसकी रचना की थी रोमांटिक पोएट जॉन कीट्स ने, जिसको कंपोज किया गया था 1819 में। जॉन कीट्स की उम्र काफ़ी छोटी थी जब इन्होंने ये कविता लिखी थी और तब तक वो बीमार हो चुके थे। आपको जानकारी के लिए मैं बता दूं कि इनकी डेथ जो है मात्र 26 वर्ष की उम्र में हो गई थी। ये भयानक रूप से टीबी के पेशेंट थे, बहुत ही बुरी स्थिति में थे और इनके भाई की ऑलरेडी डेथ हो चुकी थी और इनकी प्रेमिका जो थी जिसका नाम था फैनी ब्राउन, इन्हें डिजर्ट कर दिया था इनकी बीमारी को लेकर या क्रिटिसिज्म को लेकर। उनको ब्रूटल क्रिटिसिज्म झेलनी पड़ी थी, क्योंकि जो कविताएं इन्होंने लिखी उसको इस्केपिस्ट नाम दिया गया कि अपने बीमारी से बचने के लिए, अपनी फ्रस्ट्रेशन से बचने के लिए ऐसी कविताएं लिखते थे। तो काफ़ी तीखी प्रतिक्रिया हुई, क्रिटिसिज्म हुई, जिससे ये काफ़ी परेशान थे और उनसे बचने के लिए उन्हें खूबसूरत पोएम लिखी जो इटर्नल ब्यूटी को सिंबलाइज करता है, इटर्नल सॉन्ग को सिंबलाइज करता है। एक इमेजिनेशन की फ़्लाइट है जिसमें वो उड़ के जाते हैं और इसको लिखते हैं ओड टू अ नाइटिंगेल। ओड का मतलब जो होता है वो होता है, हिंदी में उसको कहते हैं स्तुति, वंदना, प्रशंसनीय गीत, ठीक है, वेलकम सॉन्ग। उसमें हम किसी से कोई उम्मीद नहीं करते हैं बल्कि उसका गुणगान करते हैं, उसका बखान करते हैं, उसकी प्रशंसा करते हैं भूरी भूरी, ठीक है। तो अब इमेजिनेशन क्या है, रोमांस क्या है? जब आदमी वास्तविक अवस्था या स्टेट ऑफ जो कहते हैं रियलिटी है उसको भूलकर एक इमेजिनेशन की दुनिया में, एक कल्पना की दुनिया में जाता है, उसी को हम कहते हैं रोमांस, उसी को कहते हैं रोमांटिक। तो ये एक रोमांटिक फ्लाइट बनाते हैं और उसमें इमेजिन करते हैं कि द नाइटिंगेल इज़ अ ब्यूटीफुल सिंगर। और वो इतनी खुश क्यों है वो ये भी बताते हैं कि वो जलन नहीं रखते हैं उसकी खूबसूरती की आवाज़ से, ठीक है, बल्कि उसकी प्रशंसा कर रहे हैं। तो कई चीज़ हैं इसमें, एपिथेट्स हैं, इमेजेस हैं, बिंब हैं और बहुत कुछ रिमार्केबल है इस पोएम में। मैं जल्दी से पढ़ के इसको समझाने की कोशिश करता हूँ आपको, आप ध्यान से सुने। माई हार्ट एक्स एंड ड्राउजी नम्बनेस पेन्स माई सेंस एज दो ऑफ हेमलॉक आई हैड ड्रंक। कहते हैं कि मेरे हृदय में दर्द उठा है, ऐसा लग रहा है कि जैसे मैंने जहर पी लिया हो, विष पी लिया हो। और एम्प्टीड सम डल ओपिएट ऑफ द ट्रेन्स 1 minute पास्ट एंड लेथ वर्ड्स हैड सung। इट्स नॉट थ्रू एनवी ऑफ दाई हैप्पी लॉट। अब वो अपनी स्थिति की तुलना उस नाइटिंगेल से करते हैं, तो कहते हैं कि मैं तुमसे जलन नहीं रखता हूँ, मैं इसलिए नहीं दुखी हूँ कि तुम खुश हो, बल्कि तुम्हारी खुशी को देखकर मैं खुश हो रहा हूँ। दैट दाउ लाइट विंग ड्राइड ऑफ द ट्रीज इन सम मेलोडियस प्लॉट। लाइट विंग उसको कहता है कि तुम में कोई वजन ही नहीं है, तुम इतनी लाइट विंग हो कि तुम खुश हो और पेड़ की शान बढ़ाती हो, जब गाती हो तो पूरा समाज जो है वो गूंज उठता है। और बिच इन ग्रीन एंड शैडो नम्बलनेस सिंगर ऑफ समर इन फुल थ्रोटेड ईज। वो आश्चर्यचकित है कि इतना ओपन हो के पूरा गला खोल के गा रही है ये नाइटिंगेल, क्या खास बात है, क्या इसके साथ कोई मैजिक है या कौन सी इसकी खुशी है इसके पास। ओ फॉर अ ड्रॉट ऑफ विंटेज दैट हैथ बीन कूल्ड लॉन्ग एज इन द डीप डेल्ट अर्थ टेस्टिंग ऑफ फ्लोरा एंड द कंट्री ग्रीन डांस एंड प्रोविंशियल सॉन्ग एंड सनबर्nt मर्थ। सनबर्nt मर्थ इसको एपिथेट कहते हैं, सनबर्nt मर्थ, ठीक है, ये एपिथेट है। बहुत ज़्यादा खुशी। फुल ऑफ द ट्रू ऑफ द ब्लिसफुल हिकोपोर विद बेडेड बबल्स विंकिंग एट द ब्रिम एंड पर्पल स्टेन माउथ दैट आई माइट ड्रिंक एंड लीव द वर्ल्ड अनसीन एंड विद दी फेड अवे इनटू द फॉरेस्ट। वो अपनी मिजरी से, अपने दुख से, बहुत ज़्यादा उनके भाई की डेथ हो गई थी तो इतने परेशान हैं कि वो अपने दर्द को भूलना चाह रहे हैं इस नाइटिंगेल के सॉन्ग के साथ। यानी वो चाह रहे हैं कि कुछ भी याद नहीं रहे, बस इसको सुनते रहें और सब दुख को भुला दें। फेड फार अवे डिजॉल्व एंड क्वाइट फॉरगेट व्हाट thou among the leaves hast never known
the weariness, the fever, and the fret. Here where men sit and hear each other groan. यानी संसार में इतने दुख तकलीफ हैं कि उससे वो उब गए हैं, हर आदमी परेशान है। यानी वो इतने होपलेस हो चुके हैं, इतने पेसिमिस्ट हो चुके हैं कि उन्हें सिर्फ सफरिंग ही सफरिंग नज़र आती है। द वर्ल्ड इज़ फुल ऑफ फीवर एंड फ्रेट, सिर्फ सफरिंग है। वो चाहते हैं कि कुछ डिवाइन प्लेजर मिले, कुछ डिवाइन हैप्पीनेस मिले, तो उसकी अपनी तुलना जो है उस नाइटिंगेल से करते हैं। वह पाल्सी शेक्स अ फ्यू सैड लास्ट ग्रे हेयर्स, वे यूथ ग्रोज पेल एंड स्पेक्टर थीन एंड डाइज, वेयर बट टू थिंक इज़ टू बी फुल ऑफ सॉरो। हर जगह दुख है। बड़े बच्चे जो हैं बड़े होकर जवान होते हैं और पीले पड़ के मर जाते हैं। एंड लेडन आई डिस्पेयर्स, और फुल ऑफ डिस्पेयर, फुल ऑफ डिसअपॉइंटमेंट्स है, निराशा है। वेयर ब्यूटी कैन नॉट कीप हर लस्ट्रस आइज, और न्यू लव पाइन एट देम बियॉन्ड टुमारो। एक होपलेसनेस में भी होप है। अवे अवे फॉर आई विल फ्लाई टू दी, मैं तुम्हारे साथ उड़ के आना चाहता हूँ, दूर तक जाना चाहता हूँ। ये इमेजिनेशन में वो बोल रहे हैं, उस नाइटिंगेल के साथ उड़ान भरना चाह रहे हैं। नॉट चैरियटेड बाई बैकर्स एंड हिज पार्ट, जिस तरह से इंद्र के जो रथ हैं उस तरह के रथ पे चढ़ के नहीं, बट ऑन द व्यूलेस विंग्स ऑफ पोएसी। तो वो कैसे उड़ान भरना चाहते हैं? एक कविता की जो उड़ान होती है जिसमें पंख दिखाई नहीं देते, उस कविता के ज़रिए, उस इमेजिनेशन के ज़रिए, उस रोमांस के ज़रिए वो उड़ान भरना चाहते हैं। एंड दैट्स व्हाई ही हैज़ कंपोज्ड अ ब्यूटीफुल पोएम। थ्रू द डल ब्रेन परप्लेक्स एंड रिटार्ड्स, दिमाग अब सुस्त हो चुका है, डल हो चुका है। ऑलरेडी दी टेंडर इज़ द नाइट, और जैसे ही मैं तुम्हें याद करता हूँ, तुम्हें सुनता हूँ, तुम्हें देखता हूँ, तो रात यह है खुशनुमा हो जाती है, टेंडर हो जाती है। एंड हैप्पीली द क्वीन मून इज ऑन हर थ्रोन, और तुम्हारे ऊपर जो है ये जो चंद्रमा है, चांद है, मून है, वो कितनी हैप्पीली दिखाई देती है। क्लस्टर्ड अराउंड बाय ऑल द स्टारी फेस, पूरी तरह से झुंड में तारे दिखाई देते हैं उसके चारों तरफ। बट हियर देयर इज़ नो लाइट, देयर इज़ नो लाइट। अब लाइट जो है एक बिंब है, यहाँ पर कोई होप नहीं है। लाइट जो है वो एक संकेत है, इनके जीवन में कोई उम्मीद नहीं है। बिकॉज ही फील्स दैट ही इज़ वेरी नियर टू डेथ, वो मरने वाले हैं, तो कुछ चाह रहे हैं कि कुछ ऐसी प्रेरणा मिले। सेव वॉट फ्रॉम हेवन इज विथ द ब्रीजेस ब्लोन थ्रू वेंडरस ग्लूम्स एंड वेंडिंग मॉसी वेज। ग्लूम है, अंधकार है, उसमें वो लाइट खोज रहे हैं अपने आप को कनेक्ट करके उस नाइटिंगेल से। ठीक है। I cannot see what flowers are at my feet, nor what soft incense hangs upon the boughs, but in emblemed darkness guess each sweet where the seasonable month endures। यानी वो इतने होपलेस हो चुके हैं कि कहाँ क्या है उनके लिए, उनके फेवर में कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा है। लेकिन जब वो नाइटिंगेल को देखते हैं, सो द ग्रास द thickets and the fruit tree will white hawthorn the pastoral eglantine, fast fading violets covered up in leaves, and mid-May's eldest child, the coming musk rose, full of dew wine, the murmurous fount of flies on summer eve। यानी हर जगह लाइफ दिखाई दे रही है दूसरे जीव जंतु के लिए, खासकर इस नाइटिंगेल में, लेकिन इनके पास कोई होप नहीं बची हुई है, तो उसको कनेक्ट करके वो खुशी को रिटेन करने की कोशिश करें। टाकलिंग आई लिसन, वो ध्यान से सुनते हैं। एंड फॉर मैनी अ टाइम आई हैव बीन हाफ इन लव विद ईजफुल डेथ, यानी ये जो डेथ जो है वो काफ़ी पेनफुल होती है, दुखद होती है। ऐसी सोच उससे काफ़ी आसान हो जाता है, ऐसा लगता है कि मरने में अब कोई डर नहीं है। इतनी खूबसूरत आवाज़ आ रही है, इतनी खूबसूरत उसकी संगीत है। कॉल्ड हिम सॉफ्ट नेम इन मैनी अ म्यूट राइम, to take into the air my quiet breath, now more than ever seem it to reach to die। अब ऐसा लग रहा है कि मरना एक बहुत ही बड़ा अच्छा उन्माद है। अब उनको डर नहीं है, उनको कोई नाउमीदी नहीं है इस नाइटिंगेल से। ठीक है। To ease upon the midnight with no pain, while thou art pouring forth thy soul abroad in such an ecstasy। तुम्हारे इस परमानंद वाले
और बहुत खुश परितोष देने वाली जो खुशी है, जो संगीत है, उससे मैं भाव विभोर हो चुका हूँ और मुझे मरने से कोई भय नहीं है। Still wouldst thou sing and I have ears in vain, to thy high requiem become a song। मैं सुनते जाऊँ। Thou was not born for death, immortal bird, be with capital। तुम इमॉर्टल हो, तुम मौत के लिए नहीं बनी हो, तुम्हारी मृत्यु नहीं हो सकती है, क्योंकि तुम हमेशा प्रशंसनीय रहोगी। No hungry generation strayed thee down, the voice I hear this passing night was heard in ancient days by emperor and clown। जो आज मैं सुन रहा हूँ तुम्हारी खूबसूरत वॉइस को, कभी पास्ट में राजा और जो कर रंग सभी सुनते थे और तुम्हारी प्रशंसा करते थे। ऐसी कोई जनरेशन नहीं होगी जो तुम्हारी प्रशंसा नहीं करेगी। सभी प्रशंसा करेंगे, सभी तुमको पसंद करेंगे, सभी प्यार करेंगे। ओके, perhaps the self-same song that found a path through the sad heart of Ruth when sick for home, she stood in tears amid the alien corn, the same that oft times hath charmed magic casements opening on the foam of perilous seas in fairyland forlorn। ठीक है, वो अपने आप को अकेला पाते हैं, लेकिन जैसे ही वो कल्पना करते हैं नाइटिंगेल के गीत के, वो हर जगह भर जाता है, उनका जीवन भर जाता है। forlorn, अकेला, the very word is like a bell to toll me back from thee to my soul self, adieu the fancy cannot cheat so well। अचानक वो इमेजिनेशन से बाहर आ जाते हैं और बाय बाय करते हैं। as she is famed to do deceiving ill, adieu adieu, ठीक है, अलविदा अलविदा, thy plaintive anthem fades past the nearing meadows over the still stream। अचानक वो फिर से निराश हो जाते हैं। up the hillside and now it's buried deep in the nearest valley's glades। फिर से वो बिल्कुल शांत हो जाते हैं और वो आखिरी के दो लाइन जो कहते हैं, was it a vision or a waking dream। क्या ये कोई दूरदर्शिता है, कोई फिलॉसफी है, या मैं खुली आंखों से सपने देख रहा था। फ्लेड इज दैट म्यूजिक डू आई वेक और स्लीप। अब वो संगीत गायब हो गई, क्या मैं सो रहा हूँ या जग गया हूँ। यहाँ पर दोनों चीज़ है, एंटीथेसिस है, ऑक्सीमोरन है। तो ये खूबसूरत कविता जो है ओ टू अ नाइटिंगेल, वो अपने आप को कनेक्ट करके अपने दुखों को कम करने की कोशिश कर रहे हैं। ये रोमांटिक पोएट हैं और इन्होंने रोमांटिक पोएम लिखी है जिससे उनके दुख कम हो जाए। तो अपनी सफरिंग को कम करने के लिए एक इमेजिनेशन की फ्लाइट भरी, जिससे उन्होंने लिखी ओ टू अ नाइटिंगेल। So thank you very much. Keep on watching, sharing and subscribing, and wait for the new poem video. Thank you.